गर्मी के मौसम में अचानक हुई बारिश ने देहरादून के मौसम में बड़ा बदलाव ला दिया है। कल रात से शुरू हुई हल्की फुल्की बूंदाबांदी और ठंडी हवाओं के कारण शहर का तापमान काफी गिर गया है, जिससे लोगों को गर्मी के बीच अचानक ठंड का एहसास हुआ। मौसम विभाग के अनुसार इस बदलाव का कारण पश्चिमी विक्षोभ है, जिसने उत्तराखंड के कई हिस्सों में बारिश की संभावना बढ़ा दी है। पिछले कुछ दिनों से देहरादून में गर्मी का प्रकोप बढ़ रहा था और दिन का तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच गया था। शहर वासियों के लिए ये मौसमी बदलाव एक सुखद अनुभव रहा। गर्मी में तपते लोगों को बारिश की रिमझिम और ठंडी हवाओं ने राहत दी।